वाकया नहीं हो यार, पत्थर कोई बाहरों वेख लिया, बाहरों देख रहा है तो सीपियां ही नहीं, चलो ये भी पता ऐसे हो जाएगा, करो ऐसे ही नहीं हो जाएगा। पत्थर तो है ना, ये तो बिल्कुल हार्ड जेड़ा पत्थर हुंदा ना वही करेगा। ये तो इस तो भी हैवी जेड़ा पत्थर है ना, ये तो बिल्कुल छोटी सी ना, तो बिल्कुल पाउडर बना देंदा है। अच्छा मोटर वगैरह वो नहीं खराब होंगे? ना